क्या आप जानते हैं रेलवे की शुरुआत कब हुआ था? ट्रेन में सबसे बड़ा हादसा कब और कहां हुआ था? आइए जानते हैं इंडियन रेलवे के बारे में 5 अनोखी बातें जिसे सुनकर आप लोग हैरान हो जाएंगे। नंबर 5, 6 जून 1981 को बिहार में बागमती नदी में ट्रेन गिर जाने से लगभग 8 लोगों की मौत हो गई थी, जो भारतीय रेलवे इतिहास में सबसे बड़ा हादसा है। नंबर 4, भारतीय रेलवे की शुरुआत 1905 में मार्च महीने में की गई थी। नंबर 3, भारत में सबसे पहले रेलगाड़ी 1853 में मुंबई में थाने के बीच चलाई गई थी। नंबर 2, 1986 में भारतीय रेल ने पहली बार ऑनलाइन रिजर्वेशन की प्रक्रिया न्यू दिल्ली से की थी। नंबर 1, भारतीय रेल एशिया की सबसे बड़ी और वर्ल्ड की दूसरी सबसे बड़ी रेल व्यवस्था